आपको बताएं कि बर्फबारी के ज़बरदस्त पल ने तैयारी पकड़ ली है। आज और कल बालाई इलाकों में शदीद बर्फबारी की पेशगोई है। नारान का खान, दीर, सवात, कालाब में रूह के गालों की बरसात होगी। चित्राल, एबटाबाद, शांगला, स्तोर, हुंजास, करदू, मरी, गलियात, वादी नीलम में बर्फबारी मुतवक्के है। कोयटा, ज़ियारत, चमन, पशीन, कला अब्दुल्ला, नौशकी, हरनाई और यौक में बर्फबारी होगी। सड़कों के बंद होने और फिसलन की वजह से ट्रैफिक की रवानी में खलल का अंदेशा है। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग, बर्फानी तोदे गिरने का खतरा। सर्दी की शदीद लहर भी जारी। लह में पारा -14 तक गिर गया। अस्तूर, कालाव, नथिया गली -9 रिकॉर्ड। पार चनार और कल्लात -8। कोयटा -5, कल्लात -8, इस्लामाबाद 1, फैसलाबाद 2, पेशावर में 3, लाहौर 5, कराची 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। रूह के गालों की बरसात होगी। चित्राल, एबटाबाद, शांगला, स्तोर, हुंजास, करदू, मरी, गलियात, वादी नीलम में बर्फबारी मुतवक्के है। कोयटा, ज़ियारत, चमन, पशीन, कला अब्दुल्ला, नौशकी, हरनाई और यौक में बर्फबारी होगी। सड़कों के बंद होने और फिसलन की वजह से ट्रैफिक की रवानी में खलल का अंदेशा है। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग, बर्फानी तोदे गिरने का खतरा। सर्दी की शदीद लहर भी जारी। लह में पारा -14 तक गिर गया। अस्तूर, कालाव, नथिया गली -9 रिकॉर्ड। पार चनार और कल्लात -8। कोयटा -5, कल्लात -8, इस्लामाबाद 1, फैसलाबाद 2, पेशावर में 3, लाहौर 5, कराची 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। रूह के गालों की बरसात होगी। चित्राल, एबटाबाद, शांगला, स्तोर, हुंजास, करदू, मरी, गलियात, वादी नीलम में बर्फबारी मुतवक्के है। कोयटा, ज़ियारत, चमन, पशीन, कला अब्दुल्ला, नौशकी, हरनाई और यौक में बर्फबारी होगी। सड़कों के बंद होने और फिसलन की वजह से ट्रैफिक की रवानी में खलल का अंदेशा है। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग, बर्फानी तोदे गिरने का खतरा। सर्दी की शदीद लहर भी जारी। लह में पारा -14 तक गिर गया। अस्तूर, कालाव, नथिया गली -9 रिकॉर्ड। पार चनार और कल्लात -8। कोयटा -5, कल्लात -8, इस्लामाबाद 1, फैसलाबाद 2, पेशावर में 3, लाहौर 5, कराची 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। रूह के गालों की बरसात होगी। चित्राल, एबटाबाद, शांगला, स्तोर, हुंजास, करदू, मरी, गलियात, वादी नीलम में बर्फबारी मुतवक्के है। कोयटा, ज़ियारत, चमन, पशीन, कला अब्दुल्ला, नौशकी, हरनाई और यौक में बर्फबारी होगी। सड़कों के बंद होने और फिसलन की वजह से ट्रैफिक की रवानी में खलल का अंदेशा है। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग, बर्फानी तोदे गिरने का खतरा। सर्दी की शदीद लहर भी जारी। लह में पारा -14 तक गिर गया। अस्तूर, कालाव, नथिया गली -9 रिकॉर्ड। पार चनार और कल्लात -8। कोयटा -5, कल्लात -8, इस्लामाबाद 1, फैसलाबाद 2, पेशावर में 3, लाहौर 5, कराची 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। रूह के गालों की बरसात होगी। चित्राल, एबटाबाद, शांगला, स्तोर, हुंजास, करदू, मरी, गलियात, वादी नीलम में बर्फबारी मुतवक्के है। कोयटा, ज़ियारत, चमन, पशीन, कला अब्दुल्ला, नौशकी, हरनाई और यौक में बर्फबारी होगी। सड़कों के बंद होने और फिसलन की वजह से ट्रैफिक की रवानी में खलल का अंदेशा है। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग, बर्फानी तोदे गिरने का खतरा। सर्दी की शदीद लहर भी जारी। लह में पारा -14 तक गिर गया। अस्तूर, कालाव, नथिया गली -9 रिकॉर्ड। पार चनार और कल्लात -8। कोयटा -5, कल्लात -8, इस्लामाबाद 1, फैसलाबाद 2, पेशावर में 3, लाहौर 5, कराची 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है।